ক্রিকেট প্রেমীরা এই মুহূর্তে আইপিএল নিয়ে ব্যস্ত আর ক্রিকেট প্রেমীদের আরও কাছে আমেজ পৌঁছে দিতে উদ্যোগ নিল বিসিসিআই শনিবার ও রবিবার দুদিন জলপাইগুড়ি মিলন সংঘ ময়দানে হতে চলেছে আইপিএল ফ্যান পার্ক স্টেডিয়ামে বসে আইপিএল উপভোগ করার ইচ্ছে থাকলেও যাদের সেই ইচ্ছে পূরণ হয়নি তারা ফ্যান পার্কে এসে এই রকম আনন্দ পেতে পারেন কেননা বড় জয়েন্ট স্ক্রিনে যেমন খেলা দেখার ব্যবস্থা থাকবে তেমনই ফুড স্টল লাকি কুপ শিশুদের আনন্দের জন্য ব্যবস্থা সহ বিভিন্ন ধরনের ব্যবস্থাও রয়েছে এই বিষয়ে জলপাইগুড়ি প্রেস ক্লাবে এদিন সাংবাদিক সম্মেলন করেন বিসিসিআই এর সদস্য আনন্দ দাতে এবং ডিএস এর সম্পাদক কুমার দত্ত তারা বলেন আইপিএল কে আরো আকর্ষণীয় ও ক্রিকেট প্রেমীদের কাছে পৌঁছে দিতে বিভিন্ন জায়গায় ফ্যান পার্ক করা হচ্ছে জলপাইগুড়ি মিলন সংঘ ময়দানে আগামীকাল শনিবার ও রবিবার এই ফ্যান পার্ক রয়েছে যেখান থেকে স্টেডিয়ামে বসে खेला होगा होगा। क्यों नहीं हो रिस्पांस पे डिपेंड करता है सब चीज अभी तीन मैचेस हम लोग दिखाएंगे सैटरडे को एक दिखाएंगे संडे को दो दिखाएंगे हमें मालूम है कि कलकत्ता भी फैन क्रिकेट फैन का एक स्टेट है तो जैसे हमको रिस्पॉन्स मिलेगा नेक्स्ट ईयर हम वापस आएंगे यहाँ पे रिस्पॉन्स का मतलब आप लोग का तो कोई टिकट नहीं है यहाँ पे करेक्ट तो आप कितने ये ऑडियंस करेक्टनेट थाउजेंड तक हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आएंगे सेवन थाउजेंड टू एट थाउजेंड ठीक फैन पार्क का मकसद ये है कि जो लोग स्टेडियम तक नहीं पहुँचते उनको एक स्टेडियम का फील गांव-गांव में जाके बी दे जैसे बी ने सोचा कि वो नहीं आ रहे तो हम क्यों ना जाए उनके पास इसके लिए ये फैन पार्क हम लोग ने चालू किया है और एक दूसरा सवाल है कि जैसे बीसीसीआई ने तो बहुत सारा लड़का इंटरनेशनल क्रिकेट खिलवा रहे चुन चुन कर नॉर्थ बेंगल बहुत सारा यहाँ पे प्रतिभावान खिलाड़ी है इनको आगे लाने के लिए आप लोगों क्या कोशिश रहेगा हम लोग का कोशिश तो एसोसिएशन के साथ ही रहेगा जो एसोसिएशन का प्लान रहेगा क्रिकेट एसोसिएशन का ऑफ बंगाल का जो प्लान रहेगा उसी को हम लोग सपोर्ट करेंगे हम लोग डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होते क्योंकि हमारा एसोसिएशन यहाँ पे है एंड इट्स अ मेम्बर ऑफ बीसीसीआई तो जो एसोसिएशन डिसाइड करेगा उसी को चल के हम लोग आगे उनको ले लेंगे और एक दुखद बात जो है जो आईपीएल में देखा गया दो दिन पहले जो एक इंटरनेशनल खिलाड़ी को जो टीवी में कैमरा में कैद हुआ है तो बुरी तरह उनको कुछ अप्रोच किया जा रहा है जैसे संजीव गोल्डा के बारे में बता रहे हैं। ये क्या आप लोग क्या है क्या सोच रहे हैं इस बारे में इसी से क्या इसको? सर मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप हमको सिर्फ फैन पार्क के बारे में सवाल पूछें क्योंकि फ्रेंचाइजी और प्लेयर्स के बारे में क्या बात होती है क्या मैच चल रहा है क्या उनका सवाल जवाब होता है वो तो हम तक नहीं आता आप हमको फैन पार्क के बारे में पूछिए जिसके लिए हम यहाँ हैं प्लीज मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ हाँ इस इसके साल हम लोग ने फोर्टी किए थे इस साल हम लोग ने पाँच बढ़ा दिए हैं पचास और आगे जाके हम लोग बढ़ाने का सोचेंगे नॉर्थ बंगाल में हर स्टेट में हम लोग ने तीन तीन लिया है अच्छा सिलगुड़ी में है नहीं।, नहीं अभी नहीं है शायद नेक्स्ट ईयर होगा अच्छा मतलब जलपाईगुड़ी में पहली बार जलपाईगुड़ी में पहली बार लॉटरी में लॉटरी के बारे का कूपन आपको एंट्रेंस में मिलेगा उसका एक पर्ची आपको लकी ड्रॉ के बॉक्स में डालना है एक अपने पास रखना है तो अगर उसके ऊपर प्रिंटेड नंबर है समझो वन टू थ्री और अनाउंस हो गया वन टू थ्री तो वो बंदे को ये जर्सी मिलेगा साइन किया हुआ दो दिन है ये रिजल्ट इनिंग्स ब्रेक में निकलेगा सैटरडे का जो मैच है उसका इनिंग्स ब्रेक में निकलेगा और संडे का जो है संडे का सेकंड मैच का इनिंग्स ब्रेक में निकलेगा और ये लाकी ड्रॉ में मतलब आप पकड़ के चलो कि थाउजेंड मतलब पर्सन आया है और थाउजेंड भी वो लाकी ड्रॉ में वो कूपन दिया कितने पर्सन को वो मिल सकता है एक लकी एक ही होता है ना मैडम लकी तो एक ही होता है, नहीं हम लोग ने जो डिसाइड किया है तो हर जगह दो ही होगा तीन नहीं कर सकते बंदोबस्त क्या है आप तो ये, आप तो ये, एंट्री में तो आप कुछ हाँ फ्री एंट्री हम लोग ने दिया है इसके अलावा हम लोग ने फूड स्टॉल्स रखे हैं जहाँ पे रीजनल रेट में खाने को मिलेगा लोगों को

মিলনসম ময়দানে এই হ্যান্ড পার্ক করতে যাচ্ছি এতে এগারো তারিখে দুটো খেলা হবে একটা কলকাতা কে কে আর ভার্সেস বোম্বে আর দিন রোববার দিন খেলা হবে রাজস্থানের দুটো খেলা হবে রোববার দিন তো সেক্ষেত্রে আমরা কোনো ব্যাপার নেই ফ্রি ফর অল এবং ভিতরে বিভিন্ন টাইপের খাওয়া দাওয়া থাকবে গেটে ঢোকার সময় একটা কুপন দেওয়া হবে কুপনের মাধ্যমে লটারি হবে লটারিতে আমরা যখন আর যখন শেষ হবে খেলার তখন ওই রিচয়টা প্রাইজটা আমরা অ্যানাউন্স করবো এবং ওই সময় তার হাতে তুলে দেওয়া হবে জলের ব্যবস্থা থাকবে ফ্রি অফ কস্ট অফারঅল এবং বাচ্চাদের জন্য জায়গা থাকবে যারা একটু অসক্ষম শারীরিক প্রতিবন্ধকতা আছে তাদের ক্ষেত্রে প্রসার জায়গা থাকবে এটা আমরা ভালো একটা এন্টারটেনমেন্ট জলপাইতে দেখতে যাচ্ছি উদ্দেশ্যটা ক্রিকেটকে করা প্রসার করা যাতে আইপিএল খেলা সত্যি যারা আমরা অনেকেই যেমন সত্যি কথা আমি কালকে টিকিট ডিস্ট্রিবিউট করেছেন পারিনি প্রচুর টিকিটের ডিমান্ড ছিল তা সেক্ষেত্রে জলপাইতে যদি এই এই ধরনের একটা থার্টি বাই টোয়েন্টি এল ইডি স্ক্রিনে হয় তাহলে আমরা সেটা সবাই এনজয় করতে পারবো উদ্দেশ্য হচ্ছে ক্রিকেটকে প্রমোট করা এই অবশ্যই হবে আমরা চেষ্টা করবর হয়তো আজকে এই বছর হয়তো খেলা শেষ মানে এই বছর এগারো থেকে আমাদের এই ফার্স্ট প্রাইজের খেলা শেষ এরপরে অন্যান্য জায়গা হবে সেক্ষেত্রে আমরা অবশ্যই চেষ্টা করবো এবং বিসিজাই আশা করি বিসিআই একটা সত্য কথাই যে দর্শক যদি বেশি হয় এবং আমরা যদি সাকসেস হতে পারি আমরা যদি